माँ बाप परेशान ना हो। आज हम आपको दो ऐसे शरबत के बारे में बता रहे हैं जिनके इस्तेमाल से इंशाल्लाह आपके बच्चे के नज़ला, ज़ुकाम, गले में वरम, काली खांसी, खुश्क खांसी, बलगमी खांसी इंशाल्लाह इस्तेमाल करने से कम होने लग जाएगी। ये जड़ी बूटियों से बनाया गया शरबत है, इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। अपने बच्चों को घर में 3 टाइम ये शरबत पिलाएं, इंशाल्लाह अगले दिन से देखेंगे आपके बच्चे की खांसी में फ़र्क आने लग जाएगा।